Ramesh Gujjar is a visual artist based in Pune, who is well known for his signature figurative art style. He has completed his GD Art Diploma in Painting from Abhinav Kala Mahavidyalay, Pune. His paintings are part of many prestigious private collections both nationally and internationally. Since his childhood, Ramesh Gujjar has been fascinated by art, nature, and the possibilities that art can create in having a dialogue with its immediate environment. His works are easily characterized by bright colors, both cool and warm-toned, soft facial features, and bold outlines. Gujjar depicts a variety of themes in his painting, from mythological characters and gods to humans in their most sublime form. His works are a mixture of secular themes and religious depictions. They are simple and salient visual images. The brushwork done by the artist is flowing and seamless, which also exhibits his command over the methodology of work. The religious motifs used by Gujjar in his work reflect upon the influence of Hindu tradition and folklore in his life. He predominantly uses the depiction of nature in the background of his figures. He particularly focuses on the themes of motherhood and family. Even the depiction of gods such as Krishna or Ganesha is depicted as children with their mothers or in their most playful embodiment. There is a certain whimsical yet innocence in his representations. While talking about his work, Gujjar says, "My artwork is mostly through nature. They mostly reflect the thoughts and the subjects within our daily lives. Indian mythology, Indian gods such as Krishna, is mostly seen in my paintings. The peace which is sensed in nature is seen in my paintings." In his paintings, it can be perceived that human beings are a very crucial part of nature. There is an amalgamation of self and the environment. There is a sense of tranquility and sanctity that a person can feel if they completely immerse themselves with the Mother Nature. Namaste, मैं रमेश प्रभाकर गुजर, फुल टाइम आर्टिस्ट. मैं हिना भट्ट आर्ट वेंचर का बहुत बड़ा आभारी हूँ. मुझे आर्ट कैंप में काम करने का आपने मौका दिया. बचपन से मुझे पेंटिंग में बहुत रुचि थी. मेरा जो बचपन है वो सतारा जिले के एक छोटे से गांव में गया. 10वीं तक मैंने वहां पे पढ़ाई की और 10वीं के बाद मैं पुणे आया. पुणे में मैंने अभिनव कला महाविद्यालय में मेरा फाइन आर्ट का डिप्लोमा पूरा किया 1994 में. और 1994 से अभी तक 28 साल हो गए मैं पेंटिंग कर रहा हूँ. शुरू में मैंने पोर्ट्रेट या रियलिस्टिक वर्क बहुत सारे किए, लेकिन मेरी मन से बहुत इच्छा थी कि मैं आर्टिस्टिक पेंटिंग करूँ. मेरे पेंटिंग का शो आर्ट गैलरी में लगे, लेकिन शुरू में मैंने जब मेरे पेंटिंग्स आर्ट गैलरी को भेजे तो वहां पे उन्होंने एक्सेप्ट नहीं किए थे. तो मुझे मेरा काम डेवलप करना था. मैं बंबई जाके आर्ट एग्जीबिशन देखता रहता था. वो अच्छे पेंटिंग्स क्यों अच्छे हैं, उसमें क्या अच्छाई है, वो घंटों तक मैं देखता रहता था. फिर मैंने मेरे काम पे बहुत कंसंट्रेशन किया, बहुत सारा काम किया. 5-6 साल तक काम करता रहा, लेकिन पैसे कमाने के लिए पोर्ट्रेट्स भी करता था, रियलिस्टिक कुछ कॉपिंग के वर्क भी करता था. लेकिन मन से इच्छा थी कि मेरे कुछ आर्टिस्टिक में पेंटिंग करो. मैं खोजने लगा कि मेरा काम कौन सा काम अच्छा है, मुझमें क्या टैलेंट है, मेरे काम में कौन सी अच्छाई है. काम करते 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 मुझे ये पता चला कि मेरा काम जो है वो ड्राइंग बेस्ड काम है और मुझे वो इम्प्रूव करना है. तो बहुत सारे मैंने स्केचेस किए, अभी भी करता हूँ, लेकिन वो टाइम पे मैं बहुत सारे स्केचिंग करता था. अगर 100 स्केचेस करूँ तो उसमें से 5-10 स्केचेस अच्छे हो जाते थे. फिर वो स्केचेस देख के मैं पेंटिंग बनाता था, लेकिन पेंटिंग बनाते समय वो स्केच कुछ अलग ही, जब पेंटिंग पूरा हो जाता था तो वो स्केच कुछ अलग ही दिखता था, या मेरा पेंटिंग कुछ अलग ही दिखता था, क्योंकि स्केचेस अलग है और पेंटिंग अलग है. और जो पेंटिंग का प्रोसेस रहता है वो
एक्चुअली वो पेंटिंग इलस्ट्रेशन नहीं लगना चाहिए, पेंटिंग पेंटिंग लगना चाहिए। एक पतली सी लाइन होती है, जैसे बोलते हैं कि 99 और 100, वही एक पतली सी लाइन है, वो आपको 100 बनाने पड़ते हैं। नहीं तो बहुत बार आर्टिस्ट अटक जाता है, उसका पेंटिंग पेंटिंग नहीं लगता, कुछ इलस्ट्रेशन वगैरह लगता है। तो वैसे वैसे मैं काम करते चला गया, मेरा काम धीरे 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 अच्छा होने लगा। और एक बात है कि जो पेंटिंग बिकते हैं, जो गैलरी की रिक्वायरमेंट है, वैसा मैंने कभी आज तक वैसा मैंने कभी नहीं किया कि ये स्टाइल के पेंटिंग बिकते हैं या ये सब्जेक्ट के, ये थॉट्स के मेरे पेंटिंग बिकते हैं तो वो एक ही मैं पेंटिंग करूँ एक ही टाइप के, तो वैसा मैंने कभी नहीं किया। मैं अलग अलग मेरे जो विचार है, अलग मेरे पेंटिंग अब देखेंगे तो सब पेंटिंग अलग अलग रहते हैं मेरे, और उसमें कुछ तो भी मेरे थॉट्स रहते हैं। अभी भी आज भी मैं क्रिएटिव काम भी करता हूँ, पोर्ट्रेट्स भी करता हूँ, और जो स्टाइलाइजेशन मेरा वर्क है डेकोरेटिव वो भी काम करता हूँ। तो हर एक की काम करते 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 खुद की स्टाइल हो जाती है, वो कौन सा भी काम करे तो वो किस कलाकार का काम है वो पहचान सकते हैं। मेरा इंस्पिरेशन तो नेचर रहा है, नेचर में जो अलग अलग फॉर्म्स रहते हैं वो कलर्स रहते हैं, क्योंकि शुरू में मैंने बहुत सारे लैंडस्केप किए थे। अभी भी बीच बीच में कभी मौका मिले तो मैं लैंडस्केप करता हूँ, नेचर में जाता हूँ, क्योंकि निसर्ग से हमें कुछ इंस्पिरेशन मिलता है, कुछ नए आइडियाज मिलते हैं, और काम करते रहता हूँ। मेरा खुद का स्टूडियो है, वहाँ स्टूडियो पे मैं दिन भर काम करता हूँ, ऐसा एक भी दिन नहीं जाता कि जिस दिन मैंने काम नहीं किया, और काम करते रहता हूँ मैं। तो बस यही मेरी छोटी सी पहचान है। फिर एक बार मैं हिनाभट आर्ट वेंचर का आभारी हूँ, मुझे आपने मौका दिया, धन्यवाद, नमस्ते। Mm-hmm.